सभी भाइयों को मेरा विनम्र प्रणाम, नमस्कार। मित्रों, आज मैं आपसे जो बात करना चाहता हूँ थोड़ी सी, जो हम गलतियाँ कर रहे हैं दवाइयों को लेकर, क्योंकि अभी मौसम थोड़ा चेंज ज़्यादा हो गया है एकदम। तो इसमें सर्दी जुकाम बुखार, जहाँ तक मैं मानता हूँ 90% लोगों को ये घरों में दिक्कत है। तो उसमें गलतियाँ लोग क्या कर रहे हैं, एलोपैथ की दवाई खा रहे हैं। बुखार हुआ पैरासीटामोल, जुकाम हुआ सिट्राजीन। तो इन चीज़ों के दुष्परिणाम से हम बच सकें और पहले तो ये बीमारी हमें हो ही ना, उसके लिए एक छोटा सा प्राणायाम जिसका नाम है भस्त्रिका। वो भस्त्रिका सभी कर सकते हैं। दोनों हाथ ध्यान मुद्रा में, सुखासन, सिद्धासन, पद्मासन, जो अनुकूल लगे उस आसन में आप बैठ के ये आसन प्राणायाम आप कर सकते हैं। तो दोनों हाथ ध्यान मुद्रा में और लंबे सांस लेके लंबे छोड़ना। ये आप अगर सुबह 5 मिनट आप कर लेते हैं तो ये मौसम में से होने वाले सर्दी जुकाम बुखार, छींक, नाक बंद, इन सब से आप बच सकते हैं। साथ में नाक में आप प्रयोग करें अणु तेल। अणु तेल है, मात्र 25 रुपये में मिलता है अणु तेल। ये आप ले आएंगे। और रोग अगर ज़्यादा जटिल हो गया है तो एलोपैथ की तरफ ना जा करके आप ये कोरोनिल किट ले आए। कोरोनिल किट सभी जगह आसानी से उपलब्ध है। इसका आप उपयोग करेंगे तो आपको बेनिफिट 100% मिलने वाला है। और जो एलोपैथ से नुकसान होता है वो नुकसान इसमें लेस मात्र भी नहीं है। माने 100% आपको प्रॉफिट ही प्रॉफिट है, लॉस इसमें कुछ भी नहीं है। आयुर्वेद को अपनाएं, सुबह काढ़ा पिएं, गिलोय का सेवन करें, इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाएं, सिट्रस फ्रूट्स खाएं। इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग रहेगी तो ये बीमारियां हम आएंगी नहीं हमारे पास। तो और मैं आगे आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में किसी और बीमारी को लेकर। ओम।